आज हम बनाएंगे गर्मियों की बहुत ही स्पेशल ठंडी ठंडी वाटरमेलन आइसक्रीम। बच्चों से लेकर बड़ों तक सभी की फेवरेट होती है और दो ही चीज़ों से बनकर तैयार हो जाती है। तो यहाँ पर हमने मीडियम साइज़ का एक तरबूज ले लिया है, उसको काट के छील के बीज निकाल के तैयार कर लेते हैं। जब तक मैं इसको तैयार कर रही हूँ वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। छोटे छोटे पीसों में काट लेते हैं और थोड़े बहुत बीज रह जाएंगे तो कोई बात नहीं, इसके बीज कड़वे नहीं होते हैं। मिक्सी की जार में डाल देंगे और 4 चम्मच चीनी डाल देंगे। मीठे के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं और दो ही चीज़ों से ये बनकर तैयार हो जाएगा। अच्छे से पीस लेते हैं और ये जो जूस है ना वो डाल देंगे हम आइसक्रीम का जो सांचा होता है ना उसमें। आप कोई भी कटोरी कप या गिलास में भी इसको सेट कर सकते हैं। ऊपर से सिल्वर फॉइल से इसको अच्छे से रैप कर देते हैं और ऊपर डालेंगे हम ये लकड़ी वाली डंडी। 6 से 7 घंटे फ्रीजर में जमाने के बाद ये हमारी ठंडी ठंडी आइसक्रीम बनकर तैयार है। एंजॉय कीजिए।